यूं तो आपने जानवरों की कई चौंकाने वाली खबरें पढ़ी होंगी, लेकिन क्या कभी ये सुना है कि ड्रग तस्करी में किसी पक्षी ने मदद की हो? जी हाँ, सही सुना आपने। अब पक्षी भी ड्रग तस्करी में गिरफ्तार होने लगे हैं। ये पक्षी कोई और नहीं, एक तोता है। इन दिनों सोशल मीडिया पर तोते की वफादारी का किस्सा खूब वायरल हो रहा है और पुलिस भी तोते की वफादारी देख हैरान है। विदेशी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट के मुताबिक ब्राजील पुलिस ने एक ऐसे तोते को गिरफ्तार किया है जिस पर आरोप है कि पुलिस रेड के दौरान उसने अपने ड्रग माफिया मालिक को अलर्ट कर उसे भगाने में मदद की। तोते के भेष में बैठे चौकीदार ने पुलिस को आता देख जोर जोर से मम्मी पुलिस चिल्लाना शुरू कर दिया। हालांकि पुलिस ने समय रहते तस्करों को धर दबोचा। इस तोते की वफादारी का सिलसिला आगे भी जारी रहा। जो पुलिस बड़े बड़े बदमाशों से सच उगलवा लेती है, वो पुलिस इस तोते के सामने बेबस नजर आ रही है। पुलिस की लाख कोशिशों के बावजूद तोते ने अपना मुंह नहीं खोला। आपको बता दें कि ये ड्रग तस्करी का धंधा एक महिला चला रही थी और इससे पहले भी इस महिला को 2 बार गिरफ्तार किया जा चुका है। वफादारी के किस्सों में सबसे पहला नाम कुत्ते का आता है, लेकिन इस तोते की वफादारी के सामने कुत्तों की वफादारी का रंग भी फीका पड़ गया। ब्यूरो रिपोर्ट, क्राइम तक।